हेलो गाइस, दिस इज अब्दुल्ला मोहम्मद आलवी फ्रॉम दामा स्क्वायर। हमारी दुनिया में कोई लोग बुद्ध पर विश्वास कराते हैं, कोई लोग बुद्ध पर विश्वास नहीं कराते हैं। लेकिन सूचना तकनीकी की के इस युग में कैमरा उन चीज़ों का रिकॉर्ड कराते हैं जिन पर विश्वास नहीं किया जा सकता है। तो चलो शुरू कराता है वीडियो। दोस्तों, मैं आपको जब वीडियो दिखाऊंगी जा रहा हो, यह भारत के एक रोड के फुटेज है जहां एक ट्रक और एक मोटरसाइकिल की दिखाई दे रहे हैं। एक भूत के तरह उनके पास से गुजरातों एक काले छाया दिखाई दे रहे हैं। ट्रक के पीछे हिस्से को देखें। हमारे अगले वीडियो में कुछ लड़के अपने स्कूल का वीडियो बनाने के लिए अपने क्लासरूम में जाती है और जब वे वीडियो बनाना रहे होते हैं तो अनहन कमरे के कोने में कुछ कला दिया हुआ देखा है। हमारा अगला वीडियो साल 2021 में एक होटल के कमरे का दिखाता भी फुटेज है, जिसमें कमरे में अचानक एक खाली छाया दिखाया देते हैं। That's all everyone, that's all for today. I hope you enjoy the video. If you like, comment, share and subscribe.